पूरा सच। जॉन एलिया। मैं क्या कहता हूँ? मैं तो कुछ भी नहीं कहता, और कह सकने वाला कह भी क्या सकता है? कहें तो वो जो कुछ भी ना कह सकते हो, और बोले तो वो जो कुछ भी ना बोल सकते हो। हाँ, कहना उन्हीं को साजता है जो कहना चाहे तो कप कप आने लगे, और बोलना चाहे तो बोले जाएं। मैं अगर कुछ कहूंगा तो बस अपने ही आप से कहूंगा, और अगर कुछ सुनूंगा तो बस अपना ही कहा सुनूंगा। अपनी जबान और अपने कान, हाँ अपने कान और अपनी जबान, बाकी गुमान। मेरी कोहन की किसी के कानों पर भला क्या दाद रसी है, और जब ऐसा है तो फिर किसी और की कोहन का मेरे कानों पर भला क्या दावा। मैं किसी से क्या कहूं और किसी की क्या सुनूं? बोलने वाले ने कोई ऐसा बोल नहीं बोला जो उसके सिवा किसी और ने समझा हो, और सुनने वाले ने कोई ऐसी बात नहीं सुनी जो कहने वाले ने अपनी सिवा किसी और को सुनाना चाही हो। मैं तो अब तक यही जान पाया, और मेरी समझ में तो बस यही आया, कहने वाले कहते नहीं थकते और सुनने वाले सुनते नहीं थकते। पर है यूं कि ना कोई कुछ कह रहा है और ना कोई कुछ सुन रहा है। जहां कोहन और कान में कोई जान पहचान नहीं है। हाँ, कोहन और कानों के बीच एक खला है। जो कुछ कहा गया वो कहा ही कब गया, और जो कुछ सुना गया वो सुना ही कब गया। एक खारिश ज़दा कुतिया की गर्दन की खाल, और उस खाल की चिमटी हुई चीचड़ों में शायद कहने और सुनने का कोई रिश्ता पाया जाता हो। कान का मैल कान से शायद कोई बात कहता हो और उसे समझा जाता हो, पर दो इंसानों में ऐसा कोई रिश्ता नहीं पाया जाता। कोई शिनवाई किसी आवाज की पुरसान हाल नहीं है। मैं सुबह होते ही लफ्जों को अपनी झोली और जेबों में भरकर निकलता हूँ, और उन्हें खाली करके रात गए घर पलटता हूँ। पर दूसरे दिन ऐसा होता है कि जैसे ना कुछ कहा गया था और ना सुना गया था। यही उन सब लोगों की बप्ता है जिनके साथ मैं शिनवाई शिनवाई भटकता हूँ, और जिनकी आवाजें मेरे साथ नारसाई नारसाई थकती हैं। फिर हमारी खिसियान पत रूहान सी होकर एक दूसरे से कहती है कि हम भी तो झूठ से भरी हुई जेबें और झूठ से भरी हुई झोलियां लेकर निकले थे। फिर हम रोते हैं और फिर हम हंसते हैं, और फिर सुबह तक के लिए जुदा हो जाते हैं। मैं कहता हूं कि मत बोल और चुप रह। सुना मैंने क्या कहा? मत बोल और चुप रह। लफ्जों को दांतों से चबाकर थूक डाल, और आवाजों को होठों से नोचकर फेंक दे। लफ्जों को दांतों से चबाकर थूक डालूं और आवाजों को होठों से नोचकर फेंक दूं? ना बोलूं और चुप रहूं? मैं चुप हो जाऊंगा तो मेरी सांसें सड़ ना जाएंगी? ये तो बड़ा ही जानलेवा होना हुआ। ये तो ना होना हुआ। अगर चुप ना रह सकता हो तो फिर झूठ बोल या आधा सच बोल, पर चाहे कुछ भी हो पूरा सच कभी मत बोलना। और फिर पूरा सच बोलने वाला भला तू कौन? पूरा सच बोले तो फिर कोई पत्थर ही बोले। पूरा सच बोले तो जड़ी बूटियां, पौधे और पेड़ ही बोले। पूरा सच बोले तो खुश्की पानी या हवा का कोई जानवर ही बोले कि अगर पूरा सच बोलने की सकत होगी तो पत्थरों में होगी, पेड़ पौधों में होगी और जानवरों में होगी। ये सीधे डैल वाला दो टंगा जानदार कौन होता है कि पूरा सच बोल सके या उसका लालच भी कर सके, और फिर ये भी चाहे कि उसके घुटनों की चपनी चटक न जाए और उसकी पिंडलियों की हड्डियां टड़क ना जाएं और उसके मोंडे रह ना जाएं। अगर कोई घने बालों वाला पूरा सच बोलेगा तो उसके बाल छिद्रे हो जाएंगे, और अगर कोई छिद्रे बालों वाला पूरा सच बोलेगा तो खड़ गंजा हो जाएगा, और अगर कोई खड़ गंजा पूरा सच बोलेगा तो उसके सर की खाल उधड़ जाएगी। जिसकी निगाहें अक्काब की निगाहों से भी ज्यादा तेज हैं, अगर वो पूरा सच बोल उठे तो चुंधा हो जाए, और अगर चुंधा पूरा सच बोल दे तो अंधा हो जाए। मैं गुमान करता हूं कि इंसान की बनावट ही में कोई ऐसा फतूर है कि अगर वो पूरा सच बोलना भी चाहे तो ना बोल सके। हाँ, मेरी बनावट ही में कोई फतूर है। 70 कान 72 झोल। छुपकलियों, चिमगादड़ों और छचूंदरों से कहना पसंद किया होता तो हम सुनते कि हम हैं भी क्यों। अब एक कहावत सुन, और वो कहावत ये है कि सच बोलना आधी लड़ाई मोल लेना है। पर
सच तो यह है कि सच बोलना पूरी लड़ाई मोल लेना है। झूठ पर झूठ नाता टूट। मैं तुझसे सोच का सच्चा व्यवहार करूं, सो मैं कहता हूं कि झूठ के साथ आ और झूठ के साथ जा। और एक और कहावत सुन के सचा जाए रोता आए और झूठा जाए हंसता आए। और बड़े बूढ़ों ने कहा है कि झूठे के आगे सच्चा रो मरता है। सच्चे मर गए और झूठों को तप भी ना आई। और ये झूठे ही तो हैं जो सच्चों की मीरास दाबे बैठे हैं। मैं इस बस्ती में एक घर खोज मिटे को जानता हूँ। उसने सौगंध खाई है कि जब कोई झूठी आवाज सुनेगा तो उसका पीछा करेगा, यहाँ तक के उन होठों को ना जा ले जिनसे उसे आवाज का हमल गिरा था। वो कहता है कि मैं उन सारे होठों को बिखान के रहूंगा जो अपने झूठे लफ्जों को शिनवाई की मंडी में बेचते हैं और सूद बट्टे का पूरा पूरा हिसाब अपने पास रखते हैं। उनके होठों से शिनवाई की बस्तियों में घिनौनी बीमारियां फैलाई हैं और उनकी शिनवाई ने सड़े हुए होठों को चाट चाट कर अपने अंदर आइंदा के लिए गंदी वबाओं के कत्थे भर लिए हैं। और मैं ये भी क्यों ना कह दूं कि सच सकरात है और पूरा सच मौत। और एक बकवासी मुझसे कहता है कि बस बकवास बंद कर, और वो बकवासी मैं हूं।